द धनराज यूट्यूब चैनल पे सारे वीडियो मैं कंटिन्यू वीडियो बनाता हूँ और डेली वीडियोज़ बनाता हूँ भाई कि मुझे ऐसा लगता है हाँ वीडियोज़ हो जाएगा अगर आप जानते हैं कि वीडियोज़ फास्ट करता हूँ। मेरे काम का डेली जॉब करने का अच्छा प्लेटफॉर्म बनाने का अच्छा काम करने का मुझे खुद से काम करने में वो निकालना है जो मुझे चाहिए। हमारी कंपनी का भरोसा नहीं है यार ये आज कहते हैं भरोसा करने हमें भरोसा ये सारे जो काम होते हैं अपना काम है कभी छोड़ो अपने अच्छा दिखता बनाने की कोशिश करो लेकिन आपको अच्छा लगता है आपको रोक मैं नहीं करूँगा मुझे पसंद नहीं लगता क्या को करना आज कल मेरे सब डालने लगा करने का नहीं लगा दिमाग चलने लगा जो गाना है मुझे सब एक्सपीरियंस लो 6 महीने का काम करो अच्छा एक्सपीरियंस हो काम का स्किल्स करो आगे करो उससे क्या बोलते हैं। मैं तो वही सोचता हूँ भाई अब मैं किसी का ये कब अच्छे से काम करो बिल्ड करो अपनी कंपनी को बड़ा करो जितनी बड़ा करो जितना पैसा अच्छा पैसा कमाओगे। आज मैं जितना कमाने में सोचता हूँ इतना ऐसा अच्छा लगता है कि मैं अब इतना पैसा कमाऊँ इतना करूँगा इतना मतलब मेरा काम नहीं है ब्लॉगिंग ऑन टाइम वन स्किल्स एक ही ब्लॉगिंग मुझे भाई मेरे को यूट्यूब पर इतना अच्छा लगता है। अब मेरे को लग रहा है स्किल्स और पैसे मैं जो 10 साल में नहीं कमा पाऊँगा 5 साल में मेरी कभी निकाल दूँगा क्यों किसी का काम है कोई उसके काम में कुछ नहीं है तो इसलिए उसको बोला भाई मेरे को क्या मतलब क्या रहेगा गाड़ी में मुझे चेक भी चाहिए पूछा जाता है गाड़ी में जाते हैं मना कर देंगे किसी को नहीं बोलेगा क्या बोलते तो 10,000 दोस्त है ना चलेंगे मिलते ही नहीं दोस्त है कुछ ऐसा पाला मैंने कहीं यूँ कर लिया सिर्फ मेरा अपने काम का परफेक्ट होना अच्छा होना इससे अगर मेरे को पैसा आ रहा है उससे अगर मेरा घर अच्छा चलेगा तो मेरे लिए वही सही है ना क्यों मैं लोगों की बात सुन क्यों लोगों को जान दो बोल दो अपना काम में करके दो अपना कुछ सिर्फ अच्छा पैसा आता है आपको को खुशी मिलती है पैसे से आगे गाड़ी मिलता है मेरा फैमिली चलेगा वैसे मतलब मैं वही करूँगा ना फिर मैं क्यों करूँ अभी तो खर्चा चल रहा वहाँ क्या मिल रहा जो अपने मैंने 5 साल किया कुछ नहीं मिला अभी तो देख लेते मैंने वो कर दिया वहाँ पर वहाँ मुझे लगता है मुझे कभी हाथ में कैमरा इतना चाहिए भाई मेरा खुद का काम है बंद ही मत करो मेरे को बंद ही मत करो चलने दो जितना चलता है चलने दो जितना चलता है लेकिन नहीं हो गई मैं चलो एक अच्छा सा प्रोफेशनल वीडियो बना दो 3 मिनट हो अपना खुद का काम है मेरा खुद का काम है मेरा डेली का है इसमें कोई छोटी वजह नहीं है इसमें कोई ये नहीं है कि डेली अपने हाथ में जितना फास्ट करोगे उतना अच्छा पैसा पाएगा स्किल्स निकालो एक महीने काम को सीखो और उससे पैसे निकालो सब यार मैं वहाँ पर काम क्यों कर रहा हूँ पैसे के लिए कर रहा हूँ मुझे आप समझ आएगा मैं पैसे के लिए काम कर रहा हूँ मेरे को तो ऐसा लग रहा है मैं डर के मारे काम कर रहा हूँ पर मैं रियलिटी मेरा वहाँ पैसे के लिए काम कर रहा हूँ तो वही चीज़ है पैसा मैं यहाँ से भी कमा सकता हूँ जरूरी नहीं तुम्हें जाके मैं पैसा कमाऊँ जरूरी नहीं
उधर जाके बोल देते हैं, उधर जाओ। अरे मेरे हाथ में काम है, अगर यहाँ पे ध्यान नहीं दिया कि मेरा भी कोई काम बनाना नहीं है, बनाओ उसको अच्छा इसलिए बनाओ। अभी मैं क्या टाइम होगा, अरे मैं तो 9 बजे वालों को दूँगा, अरे 9 बजे का मेरे माइंड फिक्स है, मेरा काम का मैं टाइम और फिक्स नहीं है। 6 बजे से 7 बजे का मेरा टाइम फिक्स नहीं, मैंने रिंग टोंग लगाया, मेरा फिक्स रहा माइंड सेट में, क्योंकि मेरा तेरा काम स्टार्ट है वहाँ पे किसकी और नहीं चुकी है काम की वजह से। अपना काम को अगर मैं बेचूँगा सेल्स है, कभी अगर पकड़ेगा कल जाकर मैं वो करूँगा, ऐसा नहीं है। तो काम को अच्छा करो, अच्छा करके यूज़ ना काय को काम करना है, क्या काम है, उधर भी करता हूँ, मेरे हाथ में एक काम है, इधर भी मेरे हाथ में एक ही काम को कर देता हूँ, उधर भी मेरे हाथ में होगा, फिर उधर किसी और काम है मेरा, मैं फटाफट उस काम को करूँ, मुझे जितना आगे जाना उतना भी दूँगा। मेरे अगर मैं काम कर रहा रेस्टोरेंट तो मैं अपना काम को फटाफट कर देखता हूँ, मैं नहीं देखता वो बैठा हुआ क्या नहीं करना। अगर इधर मैं अपने काम करता हूँ तो सोचता हूँ क्यों कर रहा है, अरे नहीं गलत, फिर अपने काम में गलत सोच रहा, गलत कर सब कर रहे नहीं, वो सब चीज़ बरोबर वहाँ पर मैच होना चाहिए, फिर जाके अपनी लाइफ में होगा उसे तो देखना अच्छा। अभी मेरे को पूछे गया है सिंगल हो गया तो आपको मुझे देखना अच्छा, अल्लाह भी अच्छा वो कल निकालना है, मैं चाहे उसकी झटकों के मेरा एक दिन के तो मेरा एक काम भी होना चाहिए, जैसे मैं एक लाइफ बनाऊँ उसको मैं लोगों को दिखाऊँ कि मैं क्या करूँ, तब जाके मैं लिखना स्टार्ट होगा। मतलब मेरे माइंड में कुछ ऐसे थॉट चल रहा है जो मेरे को नहीं हो पा रहा है, काम को नहीं कर रही। रीज़न ये नहीं कि काम नहीं हो रहा है, रीज़न ये है कि मेरे माइंड में कुछ प्रॉब्लम है। बाहर तो इसलिए हर काम हो जाता है, करोगे या बनाओगे या दिखाओगे, बाहर का काम उठा के बाहर दिखाओगे तो जरूर दिखेगा। अगर मैं अपने माइंड का चीज़ उठा के बाहर दिखाऊंगा जरूर दिखेगा। तो मेरे लाइफ में क्या चल रहा है मतलब मेरे मन की बात नहीं है, काम की बात है, काम होता है मेरी बात है, उसको देखो कर मेरे हर एक मिनट का काम है। अगर मैं करूँगा लाइफ में तो उसका सबसे अभी मैंने जो भी 7 मिनट अभी मेरे 7 मिनट के 16 मिनट सेकंड का टाइम हो रहा है, तो मैंने जो भी वीडियोज़ बनाया ना वो मेरा इन्वेस्टमेंट है, ना कि मेरा वेस्ट होता है। अगर मैंने किसी का सोचा नहीं मैं उधर गया, अगर मैं साइड में मुझे जाऊँ तो मेरा टाइम वेस्ट हो गया, मेरा इन्वेस्ट नहीं होगा, मैं उसको बंद नहीं करूँगा और चलते रहें कि मत सुबह क्या चल रहा है। अब मैं सुबह के वीडियो जो भी 1 से 10 से 15-20 मिनट के वीडियो का इन्वेस्ट होगा उसको मैं अपनी वीडियो में कन्वर्ट करूँगा और मैं अच्छा लाइफ स्टाइल का अपना वीडियोज़ का ब्लॉगिंग सबको दूँगा। मुझे ऐसा लगता है मुझे कंटिन्यूस वीडियो रखना चाहिए। अभी बजे 1:30 2 बज गए, 2 बज रहे यूट्यूब चैनल पर यूट्यूब पर मेरा टाइम हो गया, मैं वीडियोज़ बनाऊँगा। स्किल्स सीखो और उसको लोगों को दूसरे का काम करने से अच्छा है कि स्किल्स सीखो और लोगों को बेचना स्टार्ट करो, लाइफ स्टाइल को एक अच्छे को रीज़न है। जैसा मैं अपने डेली करना तो अच्छा है, काम को निकालते हैं तो पैसे जानने को भी लेकिन इंसान को चाहिए पैसे भी यार, लेकिन इंसान को ऐसे चाहिए कुछ भी करना, चाहे वो कितना ही पढ़ा लिखा हो, चाहे वो कितना भी ज्ञानी हो, अगर उसके पास पैसा नहीं तो उसको करना चाहिए। लेकिन इंसान कितना ही पढ़ा लिखा होगा उसको पैसा नहीं मिलता तो उसका काम से पढ़ाई वगैरह मतलब चाहे कितनी पढ़ाई। इंसान कितना पढ़ा लिखा है उसके पास पैसे नहीं, मैं तो कम पैसे आता काम मतलब भी लेने वाले पैसे कोई होता है भाई, कोई इंसान काम जो नहीं पढ़ा लिखा वैसे जगह बना तो उसको पढ़ा के कोई मतलब नहीं होता। कोई इंसान कितना ही पढ़ा लिखा होता है वो अगर उसे जगह नहीं लगा सकता है उसके बाद कोई कुछ नहीं। मैं ऐसे क्यों सोच रहा हूँ कि मैं जाकर 10 साल बाद नहीं अभी से स्टार्ट करो 10 या अभी पहले। मुझे लाइफ में पैसे चाहिए, ना कि मैं स्कूल में हूँ, ना मैं कहीं बड़ी चीज़ में होता है। 24 घंटे मेरे पास खाली होते हैं, मैं रहता हूँ कंपनी में काम करूँ दूसरे काम तो काम ही करना है जिंदगी में तो खुल है। फिर अपने काम में दिखा अपना काम दिखाने में डरती हूँ भाई, मेरे को काम करना है, मेरे को ज़िंदगी भर काम करना है, ये नहीं देखना है कि क्या है कोई बोलेगा, है ये सोचो लोग क्या बोलेंगे, तो अपना काम कैसे कर पाऊँगा।
ऐसा नहीं सोचने का अभी मेरी ज़िंदगी है, इसका फैसला मुझे खुद करना है। मुझे जिंदा है तो काम करना ही पड़ेगा भाई। मुझे मुझे ये सब नहीं सोचने का। जाने दो, सब अपनी लाइफ के बारे में सोचते हैं, काम का सोचना है, तो क्या नहीं सोचता है इसी के बारे में। नहीं नहीं, मुझे अच्छा है काम को बनाना चाहिए, चाहे जैसा भी हो। मुझे काम डेली करो कि अच्छा प्रोफेशनली बनाओ। जरूरी नहीं है कि उम्र बाद पैसे कमाऊँगा, पैसे ही कमाऊँ। सही चीज़ पे सही चीज़ का डिसीजन नहीं लिया तो लाइफ में कभी कुछ नहीं होता भाई। कुछ नहीं होता लाइफ में। सही चीज़ का सही डिसीजन ले लो, वरना खत्म जिंदगी। जानते हो, मैं तो सोचता हूँ भाई जॉब बनाओ। भाई मुझे इससे क्या मतलब। कौन सा अपने नहीं हो कुछ पैसे ही कमाने में वो क्या करना है। कौन सा मेरा कुछ जाता है, मतलब पैसे ही कमाना। सीधी सी बात भाई, पैसे के लिए काम कर लो, पैसे के लिए। एक इंसान काम क्यों करे, तो इसलिए पैसे ही चाहिए ना इसको। पैसे ही चाहिए ना इसलिए। मैं तो इसका यार वो गुम हो गया भाई, चार्ज कैसे होगा मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। मैंने रेपिटा फेंक दिया यार, समझ नहीं आ रहा मैंने क्यों फेंका, किधर फेंका। मैंने वहां रेपिटा था। भाई एक इंसान काम क्यों करता है, पैसे के लिए करता है, बात खत्म। क्यों करेगा काम। मैंने खुद का काम मेरा खुद का काम घंटा अगर मैं नहीं लगाऊंगा टाइम तो कैसे होगा? क्योंकि मैंने जो भी काम किया सब उसका किया। वहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा मुझे, कल ना कल मिलेगा, ना परसों मिलेगा, ना तरसों मिलेगा। आज से जिंदगी 10 साल बाद वहाँ कुछ नहीं मिलेगा। जो भी है मेरे काम पे मुझे जल्द से जल्द स्टार्ट करके आगे बढ़ना चाहिए। मुझे रुकना नहीं चाहिए हर एक चीज़ में। जितना अच्छा काम बना सकता हूँ उतना अच्छा बनाने की कोशिश निकालने की कोशिश करता है। लोग मुझे भी देखेंगे, ऐसे नहीं है सब कुछ चल रहा है तो मेरा मुझे कुछ अलग तरीका करना पड़ेगा जो मेरे को पहले नंबर पे देखे। कुछ ऐसे करना पड़ेगा जो मुझे देखे लोग, सब जगह पता है। तो किसान काम नहीं करता है पैसे की। ना पढ़ाई है मेरी, ना कुछ है लाइफ में। क्या है लाइफ में, कुछ नहीं। काम और पैसा, उससे और कुछ। उससे काम और पैसा, पैसा और कुछ नहीं। छोड़ ना, कोई हिंदी पढ़ाई कर ले उसको अगर पैसा नहीं मिला तो कुछ भी नहीं मिलता जिंदगी में। पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं होता, चाहिए यार। पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं होता, चुतियागिरी है। पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं होता, चुतियागिरी है। अगर उस पढ़ाई को तुमने सही जगह नहीं लगाया तो गलत चीज़ है। पढ़ाई तब करो जब तुमको सही जगह लगा। मतलब मत करो, कोई मतलब नहीं बनता तुम्हारा। उठ के आया नौकरी में घुस गया, कोई मतलब नहीं बनता। मतलब ही नहीं बनता तुम्हारा, तो क्या बनने का मतलब है तुम्हारा। मैनेजर बनने का मतलब यार, लौड़ा मैनेजर क्या होता है, ज़्यादा कुछ होता है। अगर किसी को उठा के बना देगा बन जाएगा किसी। अनपढ़ को उठाओ, लगाओ उसको, सिखाओ, वो सीखेगा नेशनल में अपने आप एक्सपीरियंस जो बंदा देखेगा उसको। बेटा पढ़ाई तभी करना चाहिए जब तुम्हें लाइफ में उसका सही जगह इस्तेमाल करो। जैसे जैसे कि क्या चीज़, जैसे कि बिजनेस। अगर तुम उसको उठा के सही जगह लगाओगे तो तुम पढ़ाई अच्छी बात है, वरना मार चुकाने तुम। पढ़ाई तभी करो जब तुम उसको सही जगह लगाओ, वरना करना तुम्हारा मतलब नहीं है। पढ़ाई की बात अच्छी नहीं। वही तो तेरी बात गलत है ना, इसलिए लाइफ में कुछ नहीं होता तुम्हारा। और कभी कुछ नहीं कर पाएगा। पढ़ाई करो बट उसके लिए नौकरी क्यों पड़ेगी, पैसे कर रहा है उसको बिजनेस में तो लगा सकता है ना। तेरा मैं नौकरी में घुसा हुआ था, तू देखना। बिजनेस में भी स्टार्ट कर सकता है ना। तेरा मैं नौकरी में ही क्यों आ रहा है, जो देखेगा वही बोलेगा ना। आई डोंट नो, मेरे को नहीं फर्क पड़ता। आई एम ओवरथिंकिंग नो। अब मेरी जिंदगी में कुछ भी नहीं है, मुझे अब पैसे चाहिए। पैसे की सिवा मेरे कुछ नहीं है। मुझे पैसे उड़ाना बहुत अच्छा लगता है। मैं जल्द से जल्द यहाँ से पैसा निकालने की कोशिश करूंगा, क्योंकि अब मेरी लाइफ में कुछ नहीं है काम के सिवा। मैं मर के करूँ चाहे भूत के करूँ, मेरे को कोई नहीं रोक रहा मेरी जिंदगी में। तुम ये मत करो, तुम वो मत करो। काम करो, तुम अपनी लाइफ में अच्छा सक्सेस पाओ। तो जब कोई रोक ही नहीं रहा है, जब कोई मुझे बोल ही नहीं रहा है, तो मैं क्यों नहीं अपनी जिंदगी खुद मुझे भी अपना पैसे कमाऊंगा। मेरे को ही मतलब, मेरे को पैसे चाहिए कुछ से। पैसे आ रहा है डॉलर में आ रहा है, बोलेंगे काय कोई काम कर रहा है, बंद हो गया ये।
बंद हो गया गाइस। मैं तो नहीं भाई क्या, मैं भी सीधा एक ही बात बोलूँ भाई, मैं भी एक ही बात बोलूँ। ऐसे क्या करना, फिर क्या हो गया, कौन सा दोस्त बोल रहा है, कौन सा दोस्त बोल रहा है इधर जाना, क्योंकि घर में मुझे बोला मैं सीधा ही क्या बोलूँगा, टेंशन तो क्या करना है, यदि ये काम काम कुछ भी करें, पैसा नहीं मिले, पैसे से घर बनाने का नहीं चाहिए, अपना गाने जिंदगी को अपना क्या करूँ ये है। अच्छा यूट्यूब भी सही है मेरे लिए यूट्यूब भी सही है, हर एक सेकंड लग रहा है यूट्यूब पर। अभी 36 अभी जितना ही टाइम करने में यूट्यूब पर गया ऐसे यूट्यूब कर रहा है, सही जगह पे है, सही है चलो ठीक है, देखिएगा तो मैं देखूँगा ना। इससे अच्छा क्या होगा, इससे अच्छा नहीं तो होता है बिजनेस होता है तो लगा तो मैं बिजनेस करेंगे तो कुछ नहीं होगा, अच्छा काम करेंगे तो मुझे ज़िंदगी में मेरी ज़िंदगी में कुछ नहीं भाई, कुछ नहीं होगा, यही है मार्केट में दिल भी काम आता है ऐसे करने के लिए। तो आगे कुछ अच्छा है कि चीज़ों के साथ ट्राई कर लिया काम काम होता है, कुछ भी करो यार, ऐसा नहीं सोचने का कि क्या होता है। अभी मैं वॉशरूम साफ करता हूँ, बाथरूम यूज़ करता हूँ, हाउस कीपिंग काम करता हूँ, कोई इज्जत नहीं ना कुछ नहीं। तो उससे तो भागो नहीं है, अच्छा है मेरा कि मैं लोगों को देखूँ भाई क्या कर रहा है कि नहीं, इससे अच्छा है लोगों को मैं देखूँ कि दिल क्या कर रहा है। हाँ ठीक है, देखना अच्छी बात है, बोलो अच्छी बात है। मुझे वहाँ पे वहाँ का तो देखते हो, मैं कुछ नहीं बोलता, मैं तो काम कर जाता हूँ, मेरा काम अच्छे से हो जाए, तो उससे मैं क्यों नहीं अच्छा करता, क्यों नहीं काम होता है भाई, गलती है उससे दूसरे लोग अपने काम में दूसरे काम में अपने वाले सीखते हो, आप अपने वाली दूसरी लोग यही तो है। तब तक अगर मैं जिंदगी पहले तो नहीं बची कुछ नहीं होता था, जानते हैं कि पहले ना पढ़ाई का काम करो, पढ़ा पढ़ा कुछ नहीं होता। मैं अपना नाम लग रहा है, अपना ब्लॉगिंग करो, वो ब्लॉगिंग करो तो क्या वगैरह हो जाए, ब्लॉगिंग करो कैसे एक ही काम है और कहीं मत जाओ। करूँगा वो मैंने कर चुका है, मैंने ये भी देख लिया, मैंने हाउस भी देख लिया, मैंने ये भी देख लिया, मुझे नहीं मिलता चुका ही नहीं, मुझे नहीं आ गया 10 सेकंड के बाद मैं आ गया चल बैठो तो छूटेगी नहीं, मुझे अच्छा कि तुम खड़े हो जाए। एक साल में कितना काम करूँगा, एक्सपीरियंस हो जाएगा, तुम्हें पता कर मुझे जितना माइंड पास लगाऊंगा उतना फायदा होगा। उसमें कुछ नहीं है, वो लगता होगा क्या मिलता है, कुछ नहीं मिलता, पैसा आता है काम मुश्किल हो, किसी भी काम से आप पैसा नहीं करोगे क्या मतलब, जरूरी निकालेगा इस सेकंड में नहीं निकालेगा, कुछ नहीं कर सकता क्या मतलब आपको काम करने का, 10 सेकंड में आपको बाहर कर देंगे, क्या करोगे क्या करोगे, काम नहीं निकाले तो क्या मिलेगा, तो काम नहीं आता है तो पैसा मिलेगा। यार अच्छा होना तेरी बात नहीं सुना, अच्छा काम कर रहे हैं क्या अगर उसके बाद आपको वहाँ पर देखना अच्छा है, अगर मैंने लाइफ में अच्छा बनाया उसको अच्छा करने तो अच्छा था, ऐसा ही है अच्छा काम करो। अरे मिनट भी मेरा वेस्ट नहीं किया, मैं कैमरे के सामने वेस्ट नहीं करूँ, अच्छा मैं खुद के पैसे कमा, मुझे इतना प्रोफेशनल और मज़ा नहीं जाता हूँ दिल्ली बहुत अच्छा है यार, पहली बार आया इंडिया में दुनिया घूमने, कितना अच्छा लग रहा था, अच्छा लगता है काय को मैं करूँ
पानी से रोके पैसा करना मेन चीज़ है वो आपका पैसा नहीं चाहिए मेन चीज़ आप किसी पैसा खुद से चाहिए पैसा नीचे चीज़ करना नहीं अच्छा लगा अच्छा मुझे क्या आपको पता नहीं जो वही मिलेगा था वो काम पैसा कैसे मिलेगा किसी नहीं मिलेगा वही चीज़ आपका नहीं मिलेगा तो क्या आपको कैसे चलेगा जो भी काम मिला मेरे हाथ में काम स्किल्स बोल हुआ मैं तो खुद से करना खुद से टाइम से करना अंडरस्टैंडिंगली नॉलेज इस काम को ध्यान में आपको नौकरी मैं आपको आपको नौकरी से बहुत बहुत अच्छा आपको 10 सेकंड में निकालने का फैसला लिया लेकिन मेरे को बोलने से पहले हम आ गए आपको सिर्फ 10 सेकंड में मसला है मेरे को बोलेगा मुझके घर में आ जाओ यूट्यूब पर डाल देगा यूट्यूब पर डाल देगा उसको बोली इसके बाद यूट्यूब पर डालेगा चालू तो उसका नौकरी दिखा देगा उसको नौकरी दिखा देगा उसको निकाल देगा निकलवा देगा ज़्यादा निकाल वो बोलता है इससे लाभ बहुत अच्छा लगेगा तो वो काम करना अच्छा लगेगा पहले 2 दिन से अगले दिन से मैंने अपना काम नहीं किया मुझे मेरा काम करना तेरे लिए ये चलते हैं किसी और काम करता है दो काम होते हैं हर एक इंसान होते हैं 2 कामों जो मिलने वाले थे हर एक इंसान तेरा काम मैं तेरा काम कर सकती हूँ मुझे मेरा वहाँ पे वहाँ पे मिलता तो नहीं देखो अपने काम में उसको देखते हो देखो क्या किसी को मिलता किसी भी साल को चल तो अपने काम को भी कर मेरा महीने का काम नहीं थे वो क्या लगेगा हो गया इससे अब मेरे पास हो गया हमारे को करना ले लो अपने 2 काम करता हूँ अपना करता हूँ तो मैं अपना एक यूट्यूब का भी नौकरी करता हूँ और अपना यूट्यूब पर करता हूँ और उसका भी करके देता हूँ कोई नहीं बस धीरे करो उधर भी कमाओ उधर भी कमाओ उधर से दिया तो छोड़ दो आपको निकाल के दिया था फिर बनाया ब्रो This video, this अच्छा ब्लॉगर तीसरा पहचान बनेगा चौथा पैसा बनेगा 5वां इज्जत बनेगा 6वां कोर्ट में रसूल इटा नहीं बनेगा बोल नहीं सकते हम कंटेंट करते वीडियो पर डाल दो मार सकते 7वां ये कौन नहीं हो सकता मेरे काम 6वां मर्जी से उसको क्या मेरे पे डिपेंड करता है दूसरा अच्छा काम होना पैसा चौथा फेसबुक कंटेंट क्रिएटर इंस्टाग्राम क्रिएटर ब्लॉगिंग करता तीसरा चौथा पाँचवा पहचान बनेगा 6वां इज्जत बनेगा 8वां कोई जवाब मिला तो उल्टा नहीं करता वो बनेगा ऐसा बनेगा उसमें फेसबुक बनेगा दूसरा
जाएगा घर पर, तो उससे डबल पैसा इसमें, एक बिजनेस का पैसा इसमें, ठीक है, एक बिजनेस का पैसा इसमें, तो देश जो भी करते चाहिए इज्जत नहीं, कोई गाली वाली नहीं, यूट्यूब पर आपको गाली नहीं, गाली देने वाली चैट करते हैं, चौपन करता है, पहला मैं बोलूँगी कि ना बोला, दूसरा पैसे इसके लगाते हैं, तीसरा पहचान, चौथा इज्जत बनेगा, सातवां पाँचवा मैं चाहता हूँ नौकरी वाले काम, मैं चाहता हूँ नौकरी वाले काम, फिर मैं बोलता हूँ अगर मैं तो उल्टा बोला उसके बारे में, और उसके रेस्टोरेंट में क्या काम करता है उसके बारे में बता दूँ, तो क्या है इसमें, इसे आपने मेरा तो अपने लिए आया है, इसको देखिए इसमें कोई बराबर भाई, मैं अभी तो सभी चीज़ आ रहे हैं, कुछ सामने कोई नहीं देखा और कहाँ से होना चाहिए पहचान देंगे, सर्टिफिकेशन भेज देंगे, जैसे सिगरेट पीते हैं वैसे ही सिगरेट पीने की इतनी लत लगी, इतनी लत लगी है मुझे, इतनी लत, वन टाइम सीखा, वन टाइम में काम किया, वही लत मेरे लिए काम में लगे, बहुत पैसा और वो कुछ नहीं लगा, सोशल मीडिया वो यूट्यूब पे ही होती है, मुझे लगता है कि मुझे कभी है ही है, लगता क्या अभी जो दिन आए नहीं, अभी जो दिन चले गए वो आने वाला नहीं, जो आए उसको तो अच्छा कर, इस शरीर का मुझे कोई पता नहीं, जिंदा रहा मैंने तो उसका मैं लंबे रात में शरीर चल गया था, सब कुछ जलते आता था, मैं जब करने में एक बात है, करने मालूम नहीं है, हाथ जलेंगे, आग में ना मेरे शरीर जलेंगे, बाल जलेंगे, सब जलेंगे, दिमाग ये सब बाहर हो जाए, जैसा जल सकता है बाहर जलेंगे, एक एक चीज़ कुछ भी नहीं जाएगा, शरीर भी ऊपर नहीं हो जाता, एक बार लगे हो जाए एक तरफ हो जाए, यहाँ पे कुछ भी नहीं रहेगा, कुछ भी नहीं, यहाँ पे कुछ भी नहीं रहेगा, कुछ भी नहीं रहेगा, सब खत्म, सब खत्म,
दिखता हूँ आते हैं चल साथ ही ऐसे तो नहीं होता मैं अगर दिखता हूँ तो काम करने के लिए नाता फैसला कर जब घर बनाता हाँ भी और ना वही मेरे अंदर देखो भी मैं जिंदा हूँ तो तुमसे बात करूँ अभी मैं सोच रहा हूँ कि तुमसे बात करूँ सोच के बोझ मेरा हूँ बात करूँ क्योंकि एक मिनट की सांस मेरी एक गिनती बोले नहीं डालती मैं मर गया तो फिर कुछ भी नहीं मैं लेके ही क्या जाऊँ मेरा कुछ है ही नहीं तुम्हें घर किसके बात कर रहा हूँ मेरा कुछ है इससे घर कोई मतलब ही नहीं दिखता मुझे इसको उड़ा देना चाहिए तो सोचना चाहिए इसके बारे में और सोचने के लिए तो टाइम देना ही नहीं चाहिए इंसान एक अच्छा काम को निकालो एक अच्छा प्रोफेशनल काम करो एक अच्छा यूट्यूब पर काम करो और अच्छा ब्लॉग बनाओ ऐसा नहीं है तुम छोड़ रही हो ऐसा छोड़ने की बात ही नहीं उसको अच्छा करो रियलिटी में कुछ भी खत्म या लेने वाला खत्म और आने वाले कुछ भी रियलिटी में जो है तुम गए वापस मुड़ के नहीं आऊँगा इस धरती पे मैं वापस मुड़ के कभी नहीं आऊँगा वन लाइफ वन चांस वन मौका जो भी है दिन लाइफ खुल कर जियो अगर मैं किसी के बारे में सोच के अपनी ज़िंदगी रोक रहा हूँ दिस इज़ माई मिस्टेक नॉट योर मिस्टेक ठीक खुलकर जियो किसी के बारे में सोचो क्योंकि ज़िंदगी तुम्हें मिली है और ऊपर वाला तुम्हें उठाएगा सबको एक एक करके उठाएगा तो तुम्हें भी जरूर उठाएगा काम करो अच्छा होना प्रोफेशनल नाम लो अपने नाम है और लोग इतना करेंगे कि ज़िंदगी में अच्छा करने का तो पागल है पागल है हमसे कुछ नहीं होता हम लोग मुझे ज़िंदगी बता मुझे अच्छा कुछ नहीं करना है लिखता है सोचते हो कुछ भी बता उनका कैसे खत्म हो गया कुछ मालूम नहीं कैसे खत्म हो गया कुछ खत्म नहीं है तुम्हारा हमारी बात नहीं है हमारा बड़ा नहीं करता तो करो तो बस तेरा है ही नहीं तो वो क्या है कैसे खत्म हो गया मैं तो ले जाता तो तेरा है क्या है परिवार
चला गया, उसका देखा जगह तो उठा नहीं, उसका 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 मतलब वो, लेकिन आगे उसको अप्रोच करना होता है, उनको तो नहीं मिलेगा, उन्हें अच्छा से नहीं किया होगा, फिर डेफिनेटली डाउन डाउन इज लाइक अपसेट डाउन। कोई भी चीज़ करनी है आगे लगा कोई भी जाता है तो इजीली है ना, क्या को जगह पे आगे कोई होता नहीं गया वो कुछ नहीं गया, जानने कुछ नहीं जाता, कुछ पता नहीं ऐसा कोई काम नहीं होता, अरे तो सही पता नहीं था मैं ये तो नहीं मानता था कुछ भी नहीं क्या कर लेगा मुझे तो नहीं चलता ही जैसे कि विजय वाला ना ये दुनिया में रहने के लिए आया, जीने के लिए आया, ये खत्म हुआ, ये खत्म हुआ, फिर चला तो लाइफ खत्म हो जाएगा, दोबारा बना फिर खत्म फिर बना फिर बना फिर बना करूँगा फिर बना फिर करूँगा फिर बना फिर बना फिर खत्म हो गया खत्म मुझे सही जीवन कोई भी खत्म नहीं होता और इंसान फिर दुनिया में अच्छे अच्छे लोगों को खाना कोई कोई खाता है, दुनिया में अच्छे अच्छे लोगों को अच्छे अच्छे लोगों को खाना कोई कोई खाता है, तो मुझे कोई भी खा रहे इस दुनिया में इंसान को खा मुझे भी खाई जाएगा तो I'm